गाइस तो आज बन रहा है पनीर की पार्टी। पनीर बनेगा और बन रही है खीर और बन रही है पूड़ी और ये है अचार और ये है चला गया पापड़ अंदर है और लगे हुए हैं बहुत जोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। पनीर वाला आराम को आया नहीं है अभी तक। अब उसको सुनाएंगे। लड़कियां यहाँ बर्तन फेंकने वाली है, शाम हो गए, सबको अपनी सुरक्षा में रहना है। देखेंगे आगे क्या होता है। तब तक के लिए बाय बाय।